आप देख रहे हैं यूएनटी, मैं हूं आपके साथ रवि शर्मा। कश्मीर घाटी की बात करें तो वहां पर जम्मू के डंसाल इलाके के रहने वाले एक टैंकर ड्राइवर की कथित हत्या का मामला जो है वो सामने आया है, जिसके बाद जैसे ही शव जो है वो डंसाल इलाके में पहुंचा और इस समय मौजूद हूं मैं जो दोमेल इलाका है वहां पर जम्मू श्रीनगर राष्ट्रीय राजमार्ग पर लगातार जो है वो ट्रैफिक जाम जो है वो यहां पर लगा हुआ है और जो मृतक ड्राइवर है प्रताप सिंह, उसके फैमिली मेंबर्स जो हैं वो लगातार यहां पर प्रदर्शन कर रहे हैं और जिसके बाद जाम की जो स्थिति है आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जो लंबा जाम है वो यहाँ पर लगा हुआ है और दूसरी तरफ लेकिन ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਨੂੰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਪੀਲ ਕਰਨੇ ਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਸ ਨੂੰ ਸ਼ਾਂਤਮਈ ਢੰਗ ਦੇ ਨਾਲ ਇਸ ਨੂੰ ਧਰਨੇ ਨੂੰ ਚੁੱਕਾਂਗੇ ਤੇ ਆਪਣਾ ਸ਼ਰਧਾਂਜਲੀ ਉਸ ਆਪਣੇ ਵੀਰ ਨੂੰ। एक तरफ परिजन जो है वो लगातार शव को सड़क पर रखकर प्रदर्शन कर रहे हैं और दूसरी तरफ आप देख सकते हैं कि मेरे ठीक पीछे जम्मू श्रीनगर राष्ट्रीय राजमार्ग है और यहाँ पर एक लंबा जाम जो है वो यहाँ पर लगा हुआ है और लगभग 2 घंटे से ये प्रदर्शन जो है वो इसी तरह से चल रहा है और अभी भी जो परिजन है वो लगातार ये मांग कर रहे हैं कि प्रताप सिंह जो हैं वो अकेले घर में कमाने वाले थे और उनकी हत्या जिस तरह से हो चुकी है और अब प्रशासन जो है वो कुछ आर्थिक सहायता जो है वो प्रताप सिंह के परिवार को दे और साथ ही साथ जो प्रताप सिंह के हत्यारे हैं उन्हें जल्दी से जल्दी गिरफ्तार किया जाए और अभी भी जाम जो है उसकी स्थिति यहाँ पर बनी हुई है। आप सुबह 10 बजे से यहीं पे खड़े हैं। तो अभी कोई क्या लग रहा है आपको, कोई पुलिस वाला कोई अभी जानकारी मिली है? अभी सुना है कि खुल गया जाम, अभी आगे का पता नहीं क्या हुआ, कब छोड़ेंगे क्या करेंगे। 10 बजे यहीं पे खड़े हैं। कहाँ जाना आपने? मैंने रियासी जाना है। रियासी? हाँ जी 10 बजे। आप देख रहे हैं यूएनटी और मैं हूं आपके साथ रवि शर्मा। जम्मू के जो डंसाल इलाका है वहां के रहने वाले एक टैंकर चालक की जो श्रीनगर स्थित अनंतनाग में कथित मौत का मामला जो है वो सामने आया है और जिसके बाद गुस्साए परिजनों ने जो मृतक प्रताप सिंह थे उनके शव को दोमेल चौक पर रखा और उसके बाद वहां पर लगातार धरना प्रदर्शन जो था वो किया। और अभी की बात करें तो आप देख सकते हैं कि अभी जम्मू कश्मीर पुलिस के जवान यहां पर तैनात हैं, प्रशासन के लोग यहां पर तैनात हैं और लगभग सुबह 10 बजे से लेकर अभी तक का जो लंबा जाम यहां पर लगा हुआ था, इस जाम को अभी जो है वो खुलवाया जा रहा है और अभी वाहनों की आवाजाही जो है वो यहाँ पर शुरू हुई है। पुलिस की बात करें तो पुलिस के आला अधिकारी जो हैं वो यहाँ पर मौजूद हैं और अभी जाम जो है वो खुलवाया गया है। कुछ लोग यहाँ हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे बात करेंगे कि आखिर पूरा जो मामला था वो क्या था। सर, आप यहाँ के पंचायत के जो ब्लॉक प्रधान हैं, तो आपसे जानेंगे कि प्रताप सिंह की मौत जो थी वो किस तरह से वाक़या हुई, कब पता चला, सुबह से यहाँ पर लंबा जाम था, क्या फैसला जो है वो यहाँ पर हुआ है? देखिए, जहाँ प्रताप सिंह जी की मौत जो है वहाँ मर्डर जो है वो कश्मीर अनंतनाग एरिया में किया गया
और जहां इनके जो घर वाले हैं, डेड बॉडी जब जहां पे पहुंची तो तमाम लोगों ने, हमारा ब्लॉक जो है कंसर्न जो है वो डंसाल है, डंसाल ब्लॉक के तमाम जो लोग हैं उन्होंने डेड बॉडी को जहां पे लाया, और लाने का मकसद यही था कि पता चले कि किसने मर्डर किया है कश्मीर के अंदर, और जो हत्यारा है जिसने हत्या की है उसको जो है गिरफ्तार जो है फौरी तौर पे किया जाए। और यही एक शख्स जो था, ड्राइवर जो था प्रताप सिंह, जो कमाने वाला था, अपने घर में एक ही इसके बच्चे हैं, वो अभी वो छोटे बच्चे हैं। सर, प्रशासन के लोग यहाँ पर थे, पुलिस के आला अधिकारी यहाँ पर थे, आप भी यहाँ पर थे, क्या जो फैसला हुआ उसके बाद क्या आश्वासन मिला? तो अभी जाम जो है ये खुला है अभी यहाँ पर। देखिए, हम लोगों ने एक कमेटी जो है वो कॉन्स्टिट्यूट की, 7 मेंबरी कमेटी। उस कमेटी के अंदर ADDC जम्मू जो है वो हैं, उसके बाद SP रूरल जो है जम्मू वो उस कमेटी में है, तहसीलदार डंसाल वो हैं, और तमाम जो लोग जो हैं, और हम भी, और जो लड़का प्रताप सिंह जिसकी मौत हुई है उसके फादर ओंकार सिंह जी जो हैं वो भी उस कमेटी में हमने रखा उनको, और जो टैंकर यूनियन के जनरल सेक्रेटरी हैं शायद दविंदर सिंह जी हैं, उनको भी उस कमेटी में रखा गया। और जो 7 मेंबरी कमेटी ने रिकमेंडेशन जो है वो सरकार को दे दी है कि उनके फैमिली में एक बच्चे को जो है वो श्री माता वैष्णो देवी श्राइन बोर्ड में जो है वो परमानेंट जॉब जो है वो दी जाए। उसका जब फैसला हुआ तो वो फैसला हम लोगों ने तमाम लोगों के बीच में रखा, और फिर लोगों को जो है एक सेटिस्फेक्शन थोड़ी हुई कि ठीक है, बच्चे को परमानेंट जॉब जो है वो मिल सकती है। सरकार के लोगों ने जो है कहा है, और कमेटी ने जो सर, जो प्रताप सिंह की बात करें तो जब जो यहाँ से वहाँ श्रीनगर की तरफ गए थे, क्या वो अकेले थे? उनका शव किस किस हालत में वहाँ पर पाया गया? देखिए, इतनी जानकारी अभी तक जो है कहना मुश्किल होगा, क्योंकि जो पॉइंट होते हैं टेक्निकली वो हमें भी मालूम। पुलिस की बात करें तो पुलिस क्या कह रही है? क्या हत्यारे का अभी तक पता चल पाया है कुछ? पुलिस का कहना ये है कि जो जिसने मर्डर किया है उसको हमने गिरफ्तार कर लिया है, तभी तो हम लोगों ने जहां से जाम जो है वो हटाया है। पुलिस के आश्वासन पे ही हम लोगों ने जाम जहां से हटाया, और स्पेशली जो नगरोटा के SDPO हैं मोहनलाल शर्मा जी, और उनके साथ साथ जो SP रूरल हैं, उन्होंने ये आश्वासन दिया कि जो हत्यारा है जिसने मर्डर किया उसको हमने पकड़ लिया है, वो हमारे कस्टडी में है। और उसके बाद जो है दूसरा, आपकी फैमिली में जो है जॉब जो है श्री माता वैष्णो देवी श्राइन बोर्ड में जो है जॉब एक शख्स को जो है वो दी जाएगी। ये चीज़ें उन्होंने मानी, लिखित रूप में मानी, और तभी हम लोगों ने जहां से जाम जो है फौरी तौर पे हटा दिया, क्योंकि बड़े लोग जो थे वो जहां से जम्मू और श्रीनगर आने जाने वाले लोग जो थे वो परेशान थे, और अब जाम जो है वो जम्मू नेशनल हाईवे का जो है वो खुल चुका है। चलिए, शुक्रिया अनिल जी हमसे बात करने के लिए। ये थे हमारे साथ अनिल शर्मा जी, जो कि बता रहे थे कि किस तरह से जो प्रशासन और पुलिस के तमाम बड़े अधिकारी यहाँ पर मौजूद थे, उनकी मौजूदगी में एक समझौता यहाँ पर हुआ है। प्रताप सिंह, जिनका कि अनंतनाग की बात करें तो वहाँ पर कथित तौर पर उनकी मौत हुई थी, और अभी जो पुलिस और परिवार के लोग जो थे और प्रशासन के जो लोग जो लगातार यहाँ पर कुछ समय पहले तक प्रदर्शन कर रहे थे, और उसके बाद की बात करें तो समझौता जो है वो हुआ है, और प्रताप सिंह की जो फैमिली है उसके एक मेंबर को सरकारी नौकरी दी गई। और अभी आप पीछे देख सकते हैं कि जो पुलिस के आला अधिकारी हैं वो लगातार कोशिश यहाँ पर कर रहे हैं, क्योंकि लगभग 3 घंटे से ज़्यादा का समय जो था वो बीता, और यहाँ पर एक लंबा जो है वो ट्रैफिक जाम था, क्योंकि जम्मू श्रीनगर हाईवे ये है, और माता वैष्णो देवी की बात करें तो वहाँ पर भी जो है वो रास्ता यहीं से होकर जाता है। तो एक लंबा जाम जो है वो लगा हुआ है, और अभी काफ़ी मशक्क़त जो है वो करनी पड़ रही है जम्मू कश्मीर पुलिस के जवानों को इस जाम को खुलवाने के लिए। फिलहाल खबर ये है कि जाम जो है वो भी खुल चुका है। रमन कुमार के साथ रवि शर्मा, UNT।